गाइस इस वीडियो को लास्ट तक देखना, हंसी नहीं रुकेगी आपका। देखिए वीडियो। डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करा था, कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे वो अरे वहाँ का अरे यार हमरे भी कहाँ साइज। अरे तू नहीं आओ, नहीं आओ टोपियां नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम कहे तो शांत रहा करो। आया है यार। अरे अंदर लगा दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। का बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। अरे ऊपर कहाँ चढ़ गए हो यार?